Morning students, today is English turn and we will do OI sound. First, we will watch the video and read the words. After that, we will write in copy. Okay students, let's start. तो स्टूडेंट्स अब मैं स्टार्ट करती हूँ ओ आई साउंड। जहाँ ओ आई अंडरलाइन हो रहा होगा वहाँ पर आपको देखना है कि मैंने वहाँ पर फोकस किया है ज़्यादा। BOIL बॉयल, अंडरलाइन है OI बॉयल। इसका सेंटेंस बॉयल एन एग, आप और भी बना सकते हैं। पॉइंट POINT पॉइंट, P डोंट पॉइंट एट मी। नेक्स्ट है oink, OINK oink, the pig went oink. Coins, COINS coins, that is a lot of coins. Avoid, AVOID avoid, avoid the traffic। सेंटेंस को ध्यान से सुनेंगे। इस तरह से जो ये वर्ड्स हैं उनको आप यूज़ली यूज़ कर सकते हैं मिडिल में। ज़्यादातर ये मिडिल में ही यूज़ होते हैं OI साउंड। ओके, अब मैं आपको कुछ वर्ड दिखाती हूँ, उनको आप जल्दी से रीड करिए। ऑयल, ऑइंक, सॉइल, कॉयल, वॉइड, टॉयलेट, बॉइलिंग, मॉइस्ट, पॉइंट, पॉइजन। ओके स्टूडेंट्स, we will start new work, new words of OI। आपको इस तरह से हेडिंग मेंशन करनी है। ओके स्टूडेंट्स, आप नेक्स्ट नंबर 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से आप यहाँ नंबर डालेंगे और इधर से 6, 7, 8, 9, 10 मेंशन करेंगे। ओके डियर, नेक्स्ट अब है OI के हमें साउंड वर्ड्स लेने हैं। OI हमारा कहाँ कहाँ यूज़ होता है, तो पहली स्पेलिंग मैं आपको बता रही हूँ। B कैपिटल में यूज़ करेंगे, OIL बॉयल। हमारा कहाँ पर है OI, यहाँ, तो हम इसको अंडरलाइन करेंगे, बॉयल। POINT पॉइंट, COIN कॉइन, SOIL सॉइल, COIL कॉइल। आप देख रहे होंगे सब में OI यूज़ हो रहा है ना, तो बीच में सब में OI यूज़ हो रहा है और मैंने आपको अंडरलाइन करके भी शो किया है। आपको इनकी स्पेलिंग बोल बोल के लिखनी है। नंबर 6 पर आ जाइए। AVOID अवॉइड, POINT पॉइंट, POISON पॉइजन। नेक्स्ट है हमारा TOILET टॉयलेट। नेक्स्ट है BOIL। देखिए मैंने यहाँ पर भी बॉयल लगाया है, यहाँ पर भी बॉयल लगाया है, बस में हम ING जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा हमारा, बॉइलिंग। ओके स्टूडेंट्स, चलिए आज का वर्क है ये आपको कंप्लीट करके मैम को सेंड करना है।